हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का इस चैनल पर मैं आप लोगों का अपने हार्दिक दिल से स्वागत करता हूं स्टडी एकेडमी माई चैनल पर। तो ये वाली वीडियो मैं आप लोगों के लिए एसएससी सीएचएसएल 2018 का टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट कब आएगा उसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप लोग पहली बार अगर इस चैनल पर विज़िट कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो भी अपने फ्रेंड हो और जो एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, एसएससी सीएचएसएल, तो उन लोगों तक इस चैनल को ज़रूर आसानी से पहुँचाएँ और उनको सारी चीज़ें इस चैनल पर सारी जो भी अपडेट होगी एसएससी सीजीएल और एसएससी सीएचएसएल सीपीओ से रिगार्डिंग आप लोगों को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसी चैनल पे मिल जाएगी। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि एसएससी सीएचएसएल 2018 जिसका रिज़ल्ट 2021 में अभी तक नहीं आया है और एसएससी सीएचएसएल 2019 का टायर 1 और टायर 2 भी इन लोगों ने कंप्लीट करा लिया है। तो इन लोगों की लेट लतीफ़ी आप लोग समझिए कि 2019 का सीएचएसएल ये लोग करा चुके हैं और 2020 का कोविड पैंडेमिक के कारण कुछ डेट्स का रह चुका था, बाकी काफ़ी सारा कंप्लीट हो चुका था एसएससी सीएचएसएल 2020 भी। तो इन लोगों ने अभी तक बस केवल एसएससी सीजीएल 2018 का रिज़ल्ट ही डिक्लेयर किया है। और सबसे बड़ी बात देखिए कितना लेट लतीफ़ कमीशन है एसएससी सीजीएल 2019 जिसका इन्होंने रिज़ल्ट अभी तक सेकंड टायर 2 का जो फाइनल आया था वो ही इन्होंने बताया था, मार्क्स भी अब तक शो नहीं किए हैं। तो इसमें सबसे बड़ा हाथ तो और काफ़ी यूट्यूबर्स का रहा था जिसके कारण सारा नुकसान 18 नवंबर को जिनको मेंस का एग्ज़ाम था उनको काफ़ी खामियाजा उठाना पड़ा। 5-6 लोगों तो फ्रेंड मैं ऐसे जानता हूँ जिन लोगों के मैथ में 180 और 182 तक मार्क्स थे और ओवरऑल स्कोर उनका 520 के अराउंड में था, तो भी वो इस बार यूआर से क्वालिफाई नहीं कर पाए। क्योंकि इस बार आप लोगों को पता है कि जो भी यूआर की जो भी कट ऑफ गई थी वो 528 पॉइंट समथिंग गई थी, जो कि बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड थी। सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है इसमें जिनका भी एग्ज़ाम 15 नवंबर और 16 नवंबर को हुआ है, क्योंकि आप लोगों को पता है 15 नवंबर और 16 नवंबर के पेपर में जिन भी बच्चों के मार्क्स 140 और 150 के रेंज में आए होंगे तो वो बच्चे ज़रूर 190 प्लस का या उसी राउंड फिगर में स्कोर किए हैं। और सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि जो भी बच्चे जिनका एग्ज़ाम 18 नवंबर को था तो उनके मार्क्स काफ़ी अच्छे होने के बावजूद भी वो इस बार क्लियर नहीं कर पाए। तो बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन का माहौल है इस बार एसएससी के बच्चों में और दिन पे दिन कंपटीशन बढ़ता ही जा रहा है। सबसे बड़ा नमूना तो आप लोग यही देखिए कि एसएससी सीएचएसएल 2018 के बच्चे सीएचएसएल 2019 में भी बैठ रहे हैं, 2020 में भी बैठे होंगे और यही काम सीजीएल में सारा रिपीटेशन चल रहा है। जब तक वो ओवर एज को क्रॉस नहीं कर जाते सीएचएसएल के बच्चे, वो इसी एग्ज़ाम को तब तक देते हैं जब तक उनका दिल खुश नहीं हो जाता। अब दिल खुश इन लोगों का कैसे हो, क्योंकि एसएससी सीएचएसएल ने इतनी ज़्यादा नाइंसाफ़ी कर रखी है इन बच्चों के साथ। इनको पेपर दिलाती है पर इनका रिज़ल्ट अभी 2021 तक नहीं आ पाया है। तो एक बहुत ही बड़ा ट्विटर कैंपेन भी हम लोगों ने कुछ दिन पहले आप सब लोगों के सहयोग से किया था, लेकिन उसका भी हमें कोई ज़्यादा ख़ास बेनिफिट नहीं मिल पाया था। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सारा फुलजोर कोशिश कर रहे हैं एसएससी सीएचएसएल 2018 का जितना जल्दी से जल्दी हो सके उसका रिज़ल्ट आप लोगों के समक्ष रख दिया जाए और जिससे थोड़ा कंपटीशन में थोड़ा बहुत वेरिएशन आप लोगों को देखने को मिलेगा। और रही बात ये जो लॉकडाउन, सारा कुछ लॉकडाउन का ये बोलना तो सब कुछ सरकार का बहाना है और कुछ हमें नहीं दिखता, क्योंकि आप लोगों को पता है कि नवंबर में ही इन लोगों ने सब कुछ काम करा के कंप्लीट कर दिया था। तो इन लोगों को बस यही है जब जहाँ पर जिस भी टाइम पर इलेक्शन होंगे तभी ये लोग आपके लिए वो रिज़ल्ट वगैरह और वैकेंसी वगैरह निकालेंगे। यही हाल यूपी का है जहाँ पे योगी जी को अपनी सरकार जाती दिख रही है। तो सबसे पहले वो अब 20,000 की लेखपाल की जो भी भर्ती है वो पीईटी के पैटर्न पे हो रही है, तो उन सबको लेके आ चुके हैं। अब इनको
पता है कि पब्लिक कुछ ज़्यादा इस बार ज़्यादा ही जागरूक है, उन्हें सब पता है कि इस बार सबसे पहला टीका लगेगा योगी जी को, सरकार को, और दूसरा लगेगा 2024 में मोदी जी की सरकार को। तो हम तो यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं सब लोगों से कि और ज़्यादा से ज़्यादा एक ट्विटर मास कैंपेन और ऑर्गेनाइज किया जाए, जिसके कारण इन लोगों को कुछ और ज़्यादा इनको परिचय कराया जा सके कि और कितना ये लोग डिले करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2018 के रिज़ल्ट को लेके। और 30 जून जो फाइनल डेट एसएससी सीएचएसएल 2018 की बताई थी, तो उन बातों पर एसएससी कितना खरा उतरेगी, इसमें भी थोड़ी संभावना हमें अब नज़र आ रही है, जैसा कि आप लोगों को भी नज़र आ रही है। तो एसएससी सीएचएसएल 2018 की जो भी फाइनल जो भी कट ऑफ होगी एक्सपेक्टेड, वो मैं आप लोगों के लिए डिस्प्ले कर देता हूँ। तो जो यूआर की कट ऑफ होगी वो 199 से 202, ओबीसी 195 से 197, ईडब्ल्यूएस 194 से 197, एससी 181 से 184 और एसटी 166 से 169। सबसे ज़्यादा मज़े तो एसटी वालों के हैं, जिनमें जो भी एग्ज़ाम देते हैं वो लगभग 80 to 90% बच्चे सारे ही सेलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि इतने कम मार्क्स लाने पड़ते हैं इन लोगों को, 170 नंबर। अब आप सोचिए बेचारे यूआर वाले को रात दिन मेहनत करने पर 202 में के आसपास उसको लाने पड़ते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा भारत का एजुकेशन का सिस्टम है, बहुत ही ज़्यादा निचले स्तर पर उतर चुका है, जिसमें बच्चे इतनी तैयारी करते हैं। और 528 नंबर इस बार एसएससी सीजीएल की यूआर की कट ऑफ रही है, ये कोई मजाक नहीं है। 600 में से 528 नंबर लेके आना। तो मैं और ज़्यादा, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जल्दी मैं आप लोगों के लिए कुछ जो भी अपडेट रिकॉर्डिंग वगैरह जो भी होगी, जल्दी इस चैनल पर आप लोगों को अवेलेबल करा दूँगा।